एक चिड़िया अपने बच्चों के साथ एक ऊंचे पेड़ पर खुश होकर रहती थी। लेकिन एक रात तेज तूफान आया। पेड़ जोर जोर से हिलने लगा। तेज हवाओं ने पेड़ गिरा दिया और घोंसला टूटकर नीचे गिर गया। सुबह चिड़िया हर तरफ उड़कर अपने बच्चों को ढूंढने लगी। कुछ देर बाद उसे बच्चे झाड़ियों में सिमटे हुए मिल गए। तभी एक बड़ी ने टूटी लकड़ियों से चिड़िया के लिए छोटा सा घर बना दिया। चिड़िया खुश हो गई। उसके बच्चों को आखिरकार नई सुरक्षित जगह मिल गई।